हेलो एवरीवन, दिस इज़ हर्षिता संचेती फ्रॉम ब्यावर और आज मैं माँ पे कुछ लाइनें बोलना चाहूँगी। माँ, माँ तो माँ होती है यार। माँ की कमी कोई भी पूरी नहीं कर सकता। दुनिया की कोई ताकत माँ जैसी ममता नहीं दे सकती। माँ तो माँ होती है यार। खुद की खुशियाँ त्याग कर बच्चों की खुशियाँ को देखती है। वो माँ है यार, बच्चों को कभी रोता हुआ नहीं देख सकती। मेरी माँ मेरे लिए बेस्ट माँ है। एक बात बोलूँ, बुरा मत मानना, पर माँ की कमी और उनकी बलिदानियाँ तब नज़र नहीं आती जब वो आपके पास होती है। माँ की कमी, उनका प्यार, उनका डाँटना, उनका अपने पे हक जताना तो तब याद आता है जब वो हमें छोड़कर या हमसे दूर चली जाती है। माँ, सच्ची में तेरी याद बहुत आती है। मुझे पता है तू जहाँ पे भी है, तू कभी ये नहीं चाहेगी कि मैं दुखी हूँ या कभी रोऊँ, पर माँ, करूँ तो करूँ क्या, आखिर तेरी याद बहुत आती है। कभी सोचा नहीं था ना कि तुझसे दूर रहूँगी, अब जब तू नहीं दिखती है ना माँ, तेरी याद बहुत आती है। नाराज़ मत रहो ना मम्मा, प्लीज़ मेरे पास आ जाओ ना मम्मा। मिस करती हूँ आपको भी और आपकी डाँट को, आपके प्यार को, आपके हाथ के बने खाने को। बहुत समय हो गया है इन सबको देखे हुए। आप वर्ल्ड का बेस्ट खाना बनाती हो मम्मा। बहुत अंदर आ गया मेरी आज मैं और मेरे जब आपके साथ रहती थी, मैं खुश रहती थी। पर आज जब आप नहीं हो मेरी लाइफ़ में, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ मम्मा। आपकी याद बहुत आती है मम्मा, प्लीज़ आ जाओ ना मम्मा। आपकी कमी बहुत ज़्यादा मुझे सताती है। माँ, सच में तेरी याद बहुत आती है। आप सच में ग्रेट हो यार। आप वहाँ पे रह के भी मेरी खुशियाँ देखते हो। आज तक आपने मेरे लिए बहुत सैक्रिफ़ाइसेस करे हैं मम्मा। पर मैं माँ, मेरे चेहरे पे अब वो खुशी कभी नहीं आएगी जो खुशी तुझसे बातें करके तेरे को देख के आती थी मम्मा। सच्ची मम्मा, आई लव यू सो मच। आज तक समझ नहीं आया, मेरी खुशियाँ चाहते थे तो फिर आप मुझे छोड़कर क्यों गए? पता था मैं आपके बिना नहीं रह सकती और भाई भी, तो फिर आपको दूर जाना ज़रूरी था क्या मम्मा? प्लीज़ वापस आ जाओ ना मम्मा, अब प्लीज़ आ जाओ, आपके बिना रहा नहीं जाता। हाँ, नहीं आता मुझे तेरे बिना रहना, मैं अभी भी बच्ची हूँ और हमेशा बच्ची ही रहूँगी माँ। कभी भी आपको हर्ट नहीं करूँगी, इस बार पक्का प्लीज़ आ जाओ ना मेरे पास। माँ, तू मेरी दुनिया है और दुनिया जब छोड़ के जाती है तो सब ख़त्म हो जाता है और तू मुझसे दूर हो गई, मेरे लिए मेरी दुनिया, मेरी लाइफ़ में ऐसा लगता है सब ख़त्म हो गया। माँ, सच्ची बहुत प्यारी हो आप। आपके बिना रहना मुझे नहीं आता। आ जाओ ना मम्मा, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, जिनके पास उनकी माँ होती है वो कितने लकी होते हैं। माँ, मैं बहुत लकी होना चाहती हूँ, प्लीज़ आ जाओ, मेरे को अनलकी मत रखो। आपने तो मुझसे वादा करा था ना खुश देखने का। क्या हुआ मम्मा, तो फिर अब क्यों छोड़ के गए मुझे? खुश नहीं देखना चाहते थे क्या आप मम्मा? प्लीज़ आ जाओ ना, नहीं रहा जाता। कसम से आपके बिना हर पल घुट-घुट के जीना पड़ता है माँ। कैसे कोई तेरे बिना रह सकता है? कैसे कोई बच्चा अपने माँ-बाप को वृद्धाश्रम छोड़ सकता है? माँ, कसम से कभी भी नहीं छोड़ूँगी आपको मुझसे दूर। आ जाओ ना प्लीज़ मम्मा। एक बार मेरी बात मान लो ना मम्मा और आ जाओ ना मेरे पास। तेरे बिना भी क्या जीना, ऐसा जीना कोई काम का नहीं है मम्मा। ऐसी ज़िंदगी भी नहीं चाहिए जिसमें तू ना हो मेरे पास। पक्का कभी नहीं रुलाऊँगी मम्मा, बस एक ख़्वाहिश है मेरी कि आप मेरे पास रहो हमेशा। कभी हमें छोड़कर मत जाओ मम्मा। जाना ज़रूरी था क्या आपका हमें छोड़ के मम्मा? बहुत याद आती है तेरी। आ जाओ ना मम्मा, प्लीज़ आ जाओ ना मम्मा। थैंक यू। माँ, एक ऐसी मूरत जो समस्त भावनाओं से पूरित है। माँ, तुमने संपूर्ण ब्रह्मांड को अपने ममतामयी आंचल में समेट कर रखा है। भला तुम जैसा भी कोई हो सकता है इस संसार में। माँ, तुम वो दिव्य मूरत हो, तुम निस्वार्थ प्रेम की अद्भुत सूरत हो जिसके सामने देवता भी नतमस्तक हैं। माँ, तुम ज्ञान हो, तुम सच्चाई का प्रकाश हो, तुम संस्कार हो, तुम निर्मलता का आधार हो। माँ, विश्व के सारे शब्द भी कम हैं तुम्हारी व्याख्या करने के लिए। क्या कहूँ मैं तुम्हारे लिए माँ? तुम हम बच्चों को हर पल खुशियों का भंडार देती हो। अपनी खुशियों को भूलकर तुम हम बच्चों की खुशियों को प्रथम स्थान देती हो। अनेकों रूप धर तुम बच्चों को सही राह दिखाती हो।
कभी मित्र बन जाती हो, कभी गुरु बन जाती हो, हर पग पर तुम हमें सही गलत का अंतर समझाती हो। अपनी खुशियों का बलिदान दे तुम हम बच्चों के मुखमंडल पर हमेशा मुस्कान लाती हो। हमारी खुशियों में हमेशा तुम मुस्कुराती रहती हो। माँ, तुम बेमिसाल। नमस्कार, मेरा नाम विशाखा कुमारी सक्सेना है और आज मैं मदर्स डे के उपलक्ष्य में एक कविता पढ़ने जा रही हूँ जिसका शीर्षक है माँ का इत्र। माँ, तेरे सिवा कोई नहीं जो समझ सके। माँ, तेरे सिवा कोई नहीं जो समझ सके, तेरे प्यार के इत्र को मुझ पर छिड़क सके। मेरे सोए एहसास को ढूंढकर, मेरे सोए एहसास को ढूंढकर मेरी खुशियों का इंद्रधनुष रंग बन सके, मेरी खुशियों का इंद्रधनुष रंग बन सके। आँखों में जो सपने पलते हैं, आँखों में जो सपने पलते हैं, कोई नहीं तेरे सिवा जो उनको समेट सके, कोई नहीं तेरे सिवा जो उनको समेट सके। मेरे सवालों का हर जवाब हो तुम, मेरे सवालों का हर जवाब हो तुम, तेरे बिन कोई नहीं जो मुझको सुन सके, तेरे बिना कोई नहीं जो मुझको सुन सके। माँ, तेरे आंचल तले बैठकर ही मिलता है जन्नत और सुकून का नशा, वो कहीं ना मिल सके, वो कहीं ना मिल सके। मेरे महफिल का हर फूल तुमसे जुड़ा, मेरे महफिल का हर फूल तुमसे जुड़ा, कोई नहीं जो उस फूल की खुशबू को बिखेर सके, कोई नहीं जो उस फूल की खुशबू को बिखेर सके। दुनिया के दस्तूर से जुदा होकर कोई नहीं जो तेरे विश्वास का चादर मुझ पर डाल सके, जो तेरे विश्वास का चादर मुझ पर डाल सके। हर गम और हर खुशी का एहसास हो। माँ, तुम ही मेरे लिए हरदम खास हो, तुम ही मेरे लिए हरदम खास हो। धन्यवाद। मेरा नाम शुभांजलि निषाद है। मैं उत्तर प्रदेश के ज़िले कानपुर की निवासी हूँ। आज मैं आप सबके समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसका शीर्षक है माँ। माँ, बचपन से लेकर आज तक तुमने मुझे बहुत कुछ दिया है। माँ, बचपन से लेकर आज तक तुमने मुझे बहुत कुछ दिया है। पल भर की सांसों से लेकर, पल भर की सांसों से लेकर चैन की नींद का सुकून, चैन की नींद का सुकून तुमने मुझे दिया है। माँ, धड़कता है जो दिल, माँ, धड़कता है जो दिल आज भी मेरे सीने में, वो दिया सबसे अनोखा उपहार है तुम्हारा, वो दिया सबसे अनोखा उपहार है तुम्हारा। कैसे अदा करूँगा, कैसे अदा करूँगा मैं कर्ज तुम्हारा, कैसे अदा करूँगा मैं कर्ज तुम्हारा। शरीर की 32 हड्डियों के टूटने जितना, शरीर की 32 हड्डियों के टूटने जितना दर्द माँ सहा है तुमने, माँ सहा है तुमने। कैसे बयां करूँ मैं अपनी, कैसे बयां करूँ मैं अपनी कविता में दर्द तुम्हारा। मेरे जीवन में सबसे ऊंचा स्थान है तुम्हारा, माँ, मेरे जीवन में सबसे ऊंचा स्थान है तुम्हारा। तुम्हारे बिन न चल पाऊँ मैं, तुम्हारे बिन न चल पाऊँ मैं, बिन तुम्हारे बेचैन सी रह जाऊँ मैं, बिन तुम्हारे बेचैन सी रह जाऊँ मैं। माँ, कैसा है ये अनोखा, माँ, कैसा है ये अनोखा प्यारा सा बंधन हमारा। धन्यवाद। एक बेटी अपनी माँ को याद करते हुए कुछ यूँ कहती है। माँ की याद ने मुझे आज फिर रुला दिया, माँ की याद ने आज मुझे फिर रुला दिया। सब कुछ है पास हमारे, ये चाँद ये सितारे, पर माँ तो माँ होती है, ये एहसास दिला दिया। माँ की याद ने आज फिर मुझे रुला दिया। वो आंचल की छाँव, प्यारी प्यारी थपकियाँ, सुलाते सुलाते मुझको वो तुम्हारा झपकना
याद बहुत आती है, आपकी सीख ने हमें क्या से क्या बना दिया। माँ की याद ने आज मुझे फिर रुला दिया। वो उंगलियों का सहारा, रातों की लोरियाँ सूनी सूनी सी हैं, तुम बिन ये होली ये दिवालियाँ। तुमसे है मेरा सारा जहां, ये मुझे एहसास दिला दिया। माँ की याद ने आज फिर मुझे रुला दिया। बन जाते हैं दुनिया में रिश्ते बहुत चलते चलते, चलते चलते बन जाते हैं दुनिया में रिश्ते बहुत। तुमसे ना जाने कैसा एहसास जुड़ा दिया। माँ की याद ने आज फिर मुझे रुला दिया। माँ की याद ने आज मुझे फिर रुला दिया। हेलो एवरीवन, मैं हूँ अक्षता अग्रवाल। दोस्तों, हम सभी की लाइफ में कोई ऐसी इंसान होती है जो हमारा पहला प्यार होती है, सबसे सच्चा प्यार होती है। हम भले ही उसके लिए कोई दिन डिसाइड कर लें, लेकिन हमारी माँ जो होती है वो इंसान होती है जो हमें हमेशा हर रोज़ सेम टू सेम प्यार करती है, कोई ना ही कम और ना ही ज़्यादा। हम बच्चे ही हैं जिन्हें सिर्फ मदर्स डे पर ही अपनी माँ पर थोड़ा एक्स्ट्रा वाला प्यार आता है, पर हमारी माँ तो हमें हमसे भी 9 महीने ज़्यादा जानती है। तो आज मदर्स डे है और मेरी मॉम को हैप्पी मदर्स डे। और बल्कि माँ चाहे किसी की भी हो, सबके लिए अपनी माँ कीमती होती है, तो दुनिया की हर माँ को हैप्पी मदर्स डे। और मैंने आज एक कविता लिखी है जिसका शीर्षक है कोई तो है। मैं आप सभी के सामने वो कविता सुनाना चाहूँगी। तो मेरी कविता का शीर्षक है कोई तो है। कोई तो है मैं जिसकी परछाई, शायद हूँ मैं प्यारी, पर वो है मुझसे भी प्यारी। उससे है सबसे अच्छी और सच्ची सी यारी। कोई तो है जो मेरी राजदार है, सिर्फ वही मेरा सच्चा प्यार है। कोई तो है जो टुकड़ा नहीं मेरे दिल का, बल्कि पूरा का पूरा दिल है, जिसके आशीर्वाद से उज्जवल मेरा मुस्तकबिल है। कोई तो है जो दिखती इंसान है, पर धरती पर भगवान है। उसके चरणों का स्थान स्वर्ग के समान है, स्वर्ग के समान है। कोई तो है जो भर दे खुशियों से गुल्लक एक पल में, जो भर भर के दुआएं दे हर पल में, जो हर दर्द भुला दे बस खेल खेल में। कोई तो है जो मेरे लिए मौत को छू कर आई थी। जब मैं पहली बार रोई तब वो मुस्कुराई थी। पर कोई तो है जो अब बदल रही है, अब मेरे रोने पर मुस्कुराना भूल गई है। अब मेरी आंखों का एक एक आंसू उसके दिल पर भार है, बिना किसी शर्त के जो मुझे चाहे बेशुमार है। कोई तो है जिसके लिए मेरी हंसी खुशियों की बहार है, वरना दुख में तो हंसता सारा संसार है। कोई तो है मैं नाजों से पली जिसके आंचल की छाँव में, जिसने बांधी आशा की पायल हर पल के पाँव में। कोई तो है जो है मेरा खिलौना, जिसकी गोद में सोना जैसे कोई सपना सलोना। कोई तो है जिसकी गोद में पूरा आसमान है, वो कोई और नहीं मेरी प्यारी माँ है, मेरी प्यारी माँ है। उसके लिए मेरे दिल में खूब सम्मान है, उसके लिए मेरे दिल में खूब सम्मान है। माँ क्या, वो तो बहुत महान है, वो तो घर और परिवार की शान है। सच कहूँ तो वो तो ईश्वर का वरदान है, ईश्वर का वरदान है। थैंक यू सो मच। Hello everyone, this is Somdatta Mitra hailing from the city of Joy, Kolkata, West Bengal, and welcome to the Words of Soul podcast. Uh, before I recite my self written poem, I would like to say something about myself. I am a published writer, I am a dignified painter and an orator. I have received several accolades on a national level and an international level in respect to painting, in respect to writing, in respect to poetry. Recently, I have, received some honorary world records in respect to my fairy tale, poem, and as well as my patriotic poem for India.
And also I have received achievers, in the achievers category I have received world records in this excellence in teachers category and excellence in poetry. So I really love traveling as well as I enjoy photography. uh, I have my own, online tutorial by the name of Bottle Brush Classes, and my Bottle Brush classes have students who are taught moral values, how to, move in life with confidence and courage, and here they fly under my guidance. Today's title I have given for the theme mother is "You Are Still in My Heart, Mother Dear." The angelic smile that you behold with silence, the comfort that rejuvenated me on your lap with compliance. Often I would imitate you over walking with a vanity bag. Those loud cheer and would instill passion to enrich life. Your silent heart always sang the beautiful songs of love and affection, which remained unheard and unnoticed to the world in a circumspection. You instilled all the moral values to respect individuals. You taught me to accept challenges when life pricks over a calamity or adversities. As a candle, you illuminated my life like a deity who caressed and cared. You embraced me and calmed me whenever I was desperate to rebel. I miss the solemn touch of your comforting fingers as you hold me tight while crossing the roads or climbing the stairs. I miss your heavenly fragrance when you hugged me over your chest and helped me to sleep. Those musical riddles that kindled my heart to listen to your melodies. The strong gestures that enchanted me to witness your powerful dance in a solidarity. Like a rainbow in my life, you drew so many paintings with various colors. That strength in your silent reciprocation always appealed to me. How to combat life without much complaining. With constant acclimating with the ferocity of nature, you constantly forebore the tormentations whenever the hostility of others pestered. You are symbolic of a dove in a divine grace. Your confidence always impacted me with a certain praise. To spread love and affection with a gentle smile. To acknowledge all for you their good qualities in a beguile. Your strong personality was extremely appealing as you chased the vapid empty words of the hostile, prejudiced, and vanity of the conceited and subterfuged minds. I have always worshipped you in my chariot of thoughts, while embellishing it with deep faith, devotion, and sincerity. Often I float in the sensitivity in a deluge. Reminiscences of my childhood haunt the emotions in a stooge. In my fairy tale stories, as I look at the mirror and inquire desperately, "Mirror, mirror, who is the best mother of all in this universe?" The mirror replies, "You are blessed and you are fortunate. The best mother resided in your abode to create you as a benevolent individual." To that I feel the misery all at once. In my loneliness I miss your company and warmth. To beautify my life you were an angel as you used the magic wand to bless me with this beautiful life by sacrificing endlessly with a strong bond. As a favorite person, I see you always closing my eyes. As a best friend and confidant, you will continue to reign in my heart. Thank you. Mother, it's a different emotion, and perhaps the only emotion which is so pure and has so much love in it. The only love in this world which we can consider unconditional. I met her and she gave me wings to fly. She is the one who gave me protection. She is the one who gave me a means of production. She is always ready for the next generation. I started calling her Mother India. I walked for a while and slowed my pace, only to admire her grace. She is bold and wild, yet she gave me a definition of peace.
She is the living specimen of patience. I started calling her Mother Nature. I wandered into the suburbs and finally found her. She is the one of the strongest I have ever met. She gave me her shelter to sleep. She taught me to live in solace. I started calling her my mother tree. My heart asked for some rest, and I stopped my steps. Then I ran and clung unto her. I started calling her my love, because I knew every mother I met is only because of her. She is my only dump yard to dump all my emotions. She is mine, and I call her Ma. Thank you. नमस्कार सभी को। मेरा नाम मरियम है और मेरा शीर्षक है मेरी दुनिया मेरा सुकून हो तुम, मेरी माँ। कोई तेरे जैसा नहीं, ना तुझसे कोई हंसी है माँ। मेरी दुनिया मेरा सुकून हो तुम, हर जन्म तुझको ही पाऊँ माँ। आंचल फैलाकर अपनी गोद में सब आंसू पी जाती माँ। नाज है अपने नसीब पर मुझे, जिसने तुझसे मिलाया माँ। जीवन भर के सभी बलिदानों का ये कर्ज कैसे चुकाऊँ माँ। मेरी दुनिया मेरा सुकून हो तुम, अधूरी हूँ तेरे बिन मेरी माँ। नमस्कार, शुक्रिया। Hello everyone, this is Ayush Khanna. I would like to dedicate a special poem to my mother as well as every mother on this auspicious occasion of Mother's Day. So, first of all, I would like to wish a happy Mother's Day to everyone. And the title of my poem is Lucky to Have You in My Life. She is a daughter, she is a wife, she is a mother, she is a life for a new life. Every birthday of mine is incomplete without you. Since my childhood, every journey is beautiful. The reason for my every smile is you. Every moment with you is always wonderful. Makes me laugh at serious moments, consoling me during my tough times, showing me all those fake tantrums, walking holding me miles and miles. No one can replace the place you had in my heart. Your whole world surrounds me. No one can do us apart. How can one not guess who is she? Every work she does with dignity and perfection. She is a symbol of affection. She is the blooming flower of our family. She has a soul impact on our family. She is always energized and proactive. Whenever needed, she is a brilliant detective. She is the one because of whom I am here. She is the one who is the first care for my life's car career. She is the one who brought me to this earth. She is none other than my own mother. 9 months in her womb, she takes my care, fought for me without any fear. She is the incarnation of Goddess Lakshmi. With affection, I call her mommy. I am lucky to have her in my life. She is the reason why I survived. With her every moment I really enjoy. Proudly I can say that I am Mama's boy. Thank you so much. This is Huma Malik, who is going to share her feelings for her mothers in the poetic lines. And the topic of my poem is It Takes Courage to Be a Mother. I will always love you, Mom. In my dreams, in my memories, I will always think of you. Mom is that diamond which brings the luster to scatter. Mom is that cloud which quenches the thirst without water. Mom bears the pain for 9 months to bring out her progeny. Mom sobs in seclusion, seldom shows tears are many. Mom forsakes somnolency, death watches the tots in cradle. Mom acts as a stallion, nods perennially from saddle.
She carries a grace when she dazzles the cosmos. Mom is an angel who brings a smile though. It takes her a lot of courage to go through the dark ways, if I paraphrase. Mom turns into a carrier of Lord and become liable for many course. Mom adorns the abode of damned, illuminates the dark. Jannat conspicuous thy feet, thine vocals the canorous larks. How can't I be grateful to such a pious dove who has brightened my world, my dear love? Love you, Mama.